बबलू जो है इनका हौसला अफजाई कर रहा है, शशि जो बीच में खोद रहा है, राहुल किनारे पे खोद रहा है, विकास जो है अपनी गोल लाइन बना रहा है, हैरी जो है वो कुत्ते की तरह खोद रहा है, और करतार जो है वो बहुत ही स्लो खोद रहा है। देखो गाइस कैसे गुहार लगा रहे हैं सब्सक्राइब करने के लिए भाई। अच्छे से गुहार लगा भाई यार कर दो यार, हम मर जाएंगे। हंस के मत कर, थोड़े दुखी हो। इसको इतनी हंसी आती है ना अगर इसको कोई गाली भी देगा ना तो हंस के बोलेगा तेरी है।